मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला ने खांसी की सिरप से बच्चों की मौत के मामले पर कहा कि इस दुखद घटना में 20 बच्चों की जान चली गई। उन्होंने बताया कि राज्य सरकार पूरी तरह सतर्क है और पुलिस टीमें चेन्नई और कांचीपुरम पहुंच चुकी है ताकि कोल्ड ड्रिंक सिरप के मालिक को गिरफ्तार किया जा सके। उप मुख्यमंत्री ने डॉक्टरों से भी अपील की है कि इस समय किसी भी प्रकार की हड़ताल न करें ताकि बच्चों और मरीजों का इलाज बिना रुकावट जारी रहे। सर क्या चर्चा हुई INS और कितनी डेथ अभी तक टोटल हुई है? चेहरा इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना में ये बेहद दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण घटना में छिंदवाड़ा और बांडूना और बैतूल में मिला के 20 मासूम बच्चों की मृत्यु हो चुकी है। सरकार बहुत सख्त है। थोड़ा दूर करें। जी सर। आरोपी कंपनी जो दवाई बनाने वाली कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली कंपनी है उसके ओनर को गिरफ्तार करने के लिए छिंदवाड़ा से पुलिस की टीम चेन्नई और कांचीपुरम पहुंच चुकी है और कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जा रही है। सर INS से क्या चर्चा हुई है जो हड़ताल पे जाने वाले थे डॉक्टर? वो हड़ताल में न जाएं, वो अपना काम करें और 4 साल से कम बच्चों को कोई भी कफ सिरप न देने का जो एडवाइजरी भारत सरकार की है, ICMR की है, उसका पालन करें, ऐसा मैंने उनसे निवेदन किया है। सर जो अभी स्थिति है नागपुर में, आप आए हैं नागपुर से, उनके इलाज के लिए बेहतर प्रबंधन के लिए क्या कर रही है सरकार? वहाँ कल मैंने 5 बच्चे जो भर्ती हैं, 2 एम्स में, 2 GMC में और एक प्राइवेट हॉस्पिटल में, वहाँ परिजनों से मिला, उन बच्चों को देखा और जो प्रबंधन है सभी लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं उन बच्चों की जान बचाने के लिए। ठीक है सर, थैंक यू।